Hello and welcome everyone. This is lecture 2 of Center of Mass and many of you were waiting. Thank you so much. Aaj maine 1 minute pehle start kar diya and still I could see that 70 students were waiting. Thank you so much bachcho. And before this live lecture, lecture 2 of Center of Mass begins, I hope you have seen the lecture 1 jisme lagbhag 1000 bachche aaye the and it was a great session live. Again, this is JEE Live Daily bachcho. This is Unacademy JEE ka YouTube channel. If you haven't yet subscribed, subscribe kar lo, because Unacademy JEE will be providing you the best quality education using the best of technology, best of content and a solid team of individuals jinhone they got on the matlab they got on their top gear to ensuring that free and quality education is available to all. And that is what Unacademy stands for. Unacademy bachcho kya hai? Unacademy khali ek company nahi hai, it's a statement in itself. Unacademy is a statement in itself, aur ye statement ye kehta hai ki that the highest quality education should be available to all. Gaon-gaon mein bachcha bachcha isko afford kar paaye at the affordable prices. And that is what Unacademy stands for. And bachcho, with that, let me tell you that if you want to get connected with this solid team out here, agar aap hamare sath connected hona chahte ho, to again apne phone pe, ye hamare phone pe bhi hai, apne phone pe ye Telegram ki app install kar lo, ye WhatsApp ki tarah hai, but isme limit nahi hoti hai, jaise WhatsApp mein 200 tak hi hota hai. Isme aap bahut sare bacche add ho sakte hain. To 16,000 bacche hamare sath already connect ho chuke hain, close to 16,000 Telegram app pe. Abhi ke abhi phone pe Telegram install karo, kisi ek browser ko kholo jaise ki Google Chrome, and then type this website ki tarah isko type kar do, tinyurl.com/JEE Live Chat. Join now का बटन आ जाएगा and you will get connected directly with us. Okay, उसके अलावा मैं बताना चाहता हूँ कि हम यहाँ पे, हम Unacademy JEE पे, ये जैसे अभी हम Center of Mass कर रहे हैं, वैसे हमने बहुत सारा amazing content already डाल दिया है and quizzes डाली हैं. I mean, जो आपके DPP के questions होते हैं वो हमने quiz में डाले हैं. We have ensured that you have amazing content जो पूरा हो, आपकी सेल्फ स्टडी में कुछ भी मतलब बाधा ना आए और सब कुछ हो, पूरी तरीके से सक्षम, और ये हमारा वचन है कि हम पूरा कराएंगे. उसके अलावा मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आप हम लोगों के साथ, हमारी टीम के साथ पर्सनलाइज्ड वे में पढ़ना चाहते हो, अगर आप एक JEE एस्पिरेंट हो और अपने JEE जर्नी को, मतलब इफ़ यू रियली वांट टू क्रैक IIT JEE, इफ़ यू रियली वांट टू बूस्ट योर रैंक, तो आप यूट्यूब पे तो कर ही सकते हो, बट अगर आपको हमसे पर्सनलाइज्ड वे में पढ़ना है, डाउट क्लियरिंग सेशंस चाहिए, ये सारी क्लासेस एक बहुत ही शानदार प्लेटफॉर्म पे होती हैं, बट ये पेड है, ये पेड है. यहाँ पे लाइव प्लस क्लासेस होती है, नेशनल लेवल की टेस्ट सीरीज होती है, हजारों बच्चे इसका पार्ट है, एंड देन यू कैन ऑल्सो बेंच मार्क. तो अगेन ये बहुत मैसिव लेवल की टेस्ट सीरीज है. अ फन फैक्ट, Unacademy Plus इज द प्लेटफॉर्म जहाँ पे सबसे ज़्यादा एजुकेटर्स और सबसे ज़्यादा लर्नर्स हैं इस कंट्री में. अगेन लाइव, अगेन उसके अलावा डाउट क्लियरिंग, लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस जहाँ पे हम आपके डाउट सॉल्व करते हैं. इस प्लेटफॉर्म पे आप डाउट को अपलोड कर सकते हो एज अ पिक्चर, एंड आई मीन अ लॉट कैन हैपन. सो अगेन डू इन्श्योर दैट यू आर ऑल्सो पार्ट ऑफ Unacademy Plus. और अब मैं आपको बताऊंगा कि ये पेड है, बट गांव-गांव में बच्चा बच्चा इसको अफोर्ड कर सकता है, वो भी टॉप एजुकेटर्स को. इंडिया की टॉप टीम तो पढ़ाती ही है, इसके अलावा और कौन पढ़ाता है? देयर आर सिग्नेचर कोर्सेस. 11वीं का कोर्स चल रहा है, 12वीं का कोर्स चल रहा है, ड्रॉपर्स बैच चल रहा है, उसके अलावा जब बिटसैट आएगा तो बिटसैट का कोर्स होगा, KVPY का कोर्स होगा, उसके अलावा कोटा की एक्सपर्ट फैकल्टी, जिनके लिए बच्चे कोटा जाते हैं वो यहाँ पे पढ़ाते हैं. इंडिया की टॉप टीम, कोटा की टॉप टीम, आई मीन देर आर अ प्लेथोरा ऑफ ऑप्शन हियर. खाली इतने कोर्सेज हैं? नहीं, बहुत सारे कोर्सेज हैं. 60 to 70 कोर्सेज आर रनिंग, एंड यू कैन चूज कि आप किस टीचर से पढ़ना चाहते हो, बिकॉज योर प्रेपरेशन, योर सिलेक्शन लाइज रिवॉल्व अराउंड द टीचर. अगर आपने सही टीचर चुन लिया, अगर आपको पता चल गया कि आपको पारस सर का ही समझ में आता है, समीर सर की मैथ समझ में आती है, या अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे कोटा के नोट्स भी चाहिए, तो अगेन एवरीथिंग इज ओपन. हर बैच के साथ नोट्स और DPPs इन्वॉल्व होती, तो देयर इज अ लॉट ऑफ कंटेंट, यू कैन डिसाइड. इट इज लाइक नेटफ्लिक्स. अब समझो, एक सब्सक्रिप्शन होता है, आप एक महीने का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो और आपके लिए सब ओपन हो जाता है. तो यहां पे आपको इंडिविजुअल कोर्सेज नहीं बेचते. तो अगेन बहुत सारी जगह ऐसा होता है कि इंडिविजुअल कोर्सेज बेचे जाते हैं और वो टीचर्स ही नहीं मिलते, तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है. तो यहां पर पहली बार इंडिया में यह प्रॉब्लम सॉल्व हुई है और मैंने यहां पर देखा है. अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, Unacademy अब यह कैसे अवेल कर सकते हैं, वेरी सिंपल थिंग, एक मिनट में बता देता हूं. Unacademy लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करो प्ले स्टोर में. इंस्टॉल करने के बाद ये हमेशा टॉप ट्रेंडिंग पे रहती है, सबसे ज्यादा रेटिंग भी इसकी आपको आप नोटिस करोगे. इट्स अ वेरी गुड थिंग, आई एम वेरी प्राउड टू टेल यू दैट. सो वंस यू इंस्टॉल दिस बच्चों, वंस यू इंस्टॉल दिस टॉप ट्रेंडिंग हाई रेटेड ऐप, तो आप ये देखोगे कि यहाँ पे एक प्लस का सेक्शन आता है, प्लस का, यहाँ पे होम नहीं, प्लस पे आना.
प्लस पे यू कैन सेलेक्ट आईआईटी जेई. अगर आप नीट एस्पिरेंट हो तो नीट का भी सब्सक्रिप्शन मिलता है. आईआईटी जेई नीट और फाउंडेशन, अनअकैडमी फाउंडेशन भी स्टार्ट हो चुका है, उसका यूट्यूब चैनल भी है. अनअकैडमी नीट भी 1,00,000 क्रॉस कर चुका है एक महीने के अंदर अंदर. और यहां पे देखो, गेट सब्सक्रिप्शन को क्लिक करो, आईआईटी जेई सेलेक्ट करो, गेट सब्सक्रिप्शन को क्लिक करो, उसके बाद मल्टीपल ऑप्शन आ जाएंगे, 1 month, 3 months, 6 months. जितना बड़ा लोगे उतना पर मंथ कॉस्ट कम पड़ेगी आपको. तो नाउ दिस इज द बेस्ट थिंग. अब मैं अगर आप मुझसे सजेशन मांगोगे तो मैं बोलूंगा कि अगर आप 12th में हो तो आप 1 साल का ले लो, ड्रॉपर हो तो 1 साल का ले लो, अगर आप 11th में हो तो 2 साल का भी अवेलेबल है. अगेन नाउ द इंपॉर्टेंट पार्ट इज कि जब आप इसको ले रहे हो ना तो आपको कूपन कोड मांगेगा. तो हमारी तरफ से बच्चों एक कोड है, दैट इज जेई लाइव. तो ये अनअकैडमी जेई टीम का कोड है, जेई लाइव. अगर आपने कोड यूज किया तो आपका 10% इमीडिएटली ऑफ हो जाएगा. अब मैं आपको बताता हूं कि गांव गांव में बच्चा बच्चा इसको कैसे अफोर्ड कर सकता है. मैं बताता हूं क्योंकि इसकी पर मंथ कॉस्ट कितनी आएगी. अगर आप जैसे कि अगर आप 1 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो वो 25,000 का होता है. जेई लाइव कोड लगाते ही 22,500 का हो जाता है. अगर आपने जेई लाइव कोड लगाया तो आपको सबसे ज्यादा फायदा कैसे हुआ, क्योंकि 10% तो ऑफ हो ही गया, बट एक दिन की कॉस्ट कितनी हो गई बच्चों. अगर आप इसको डिवाइडेड बाय 365 करोगे तो एक दिन की कॉस्ट मात्र 50 से 60 रुपए आती है. एंड अगेन, एक दिन की कॉस्ट अगर 50 रुपए, मतलब यहां से वहां जाने में 50 रुपए लग जाते हैं. और अब नाउ यू कैन एक्चुअली इमेजिन कि उतने में आपको पूरी एजुकेशन मिलेगी, टेस्ट सीरीज मिलेगी, आपको डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलेंगे, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा. मतलब आई मीन समथिंग दैट यू हैड नेवर इमेजिन. सो दिस इज द बेस्ट ऑफरिंग आई कैन टेल यू. आई बीन इन दिस इंडस्ट्री फॉर अ लॉन्ग टाइम एंड क्लोज टू अ डेकेड, एंड आई कैन टेल यू दैट इससे बेटर ऑफरिंग आपको नहीं मिल सकती. एंड ये वचन है. अब आगे बढ़ते हैं. अब यार बात करते हैं इनकी. तो ये बंदर इस पे चल रहा है. कैसे चल रहा है, क्योंकि सेंटर ऑफ मास बैलेंस्ड दिखाया भी था ना. सेंटर ऑफ मास इधर उधर होगा तो गिर जाएगा इधर या उधर. मैंने आपको ये कल इसमें भी बताया था कि यहाँ पे ज्यादा मास है, यहाँ पे कम मास है, तो सेंटर ऑफ मास कहीं यहाँ पे आता था, है ना, कहीं यहाँ पे आप बैलेंस कर सकते हो उसको, है ना. अगर आप यहाँ पे रखोगे तो बैलेंस हो जाता है. यहाँ पे कहीं इसका सेंटर ऑफ मास है, अगर यहाँ पे उंगली रखोगे तो गिर जाएगा, यहाँ पे रखोगे तो यहाँ गिर जाएगा. समझ में आ गया. तो बेसिकली ये बैलेंस कैसे कर रहा है, ये सेंटर ऑफ मास ये इंश्योर कर रहा है कि सेंटर ऑफ मास रोप के जस्ट ऊपर हो. एंड दैट इज हाउ द मंकी इज बैलेंसिंग. ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं. और बच्चों आई थिंक 400 ऑफ यू हैव ऑलरेडी जॉइंड. जल्दी से इसको शेयर कर दो, इस लेसन को, बिफोर दिस लाइव क्लास स्टार्ट्स प्लीज इसको शेयर कर दो. इफ यू शेयर दिस ऑन इंस्टाग्राम एंड फेसबुक विद द हैशटैग जेई लाइव डेली, देन आई विल सेंड यू अ डायरेक्ट मैसेज. इफ आई कैन फाइंड योर पोस्ट विद द हैशटैग जेई लाइव डेली, आई विल सेंड यू अ डायरेक्ट मैसेज. आई डू दैट एवरी नाइट. तो शेयर करना बहुत जरूरी है, इट इज द एक्ट ऑफ काइंडनेस. एंड अगेन इट विल मीन द एंटायर वर्ल्ड टू अस, क्योंकि हम इस रेवोल्यूशन पे हैं बच्चों, जहां पे बच्चे बच्चे के पास इसका एक्सेस हो, इस ये जो कॉन्टेंट हम बना रहे हैं ये इसका एक्सेस हो. तो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. अभी के अभी शेयर करो, व्हाट्सएप ग्रुप्स पे शेयर करो, जो शेयर का बटन है अभी के अभी शेयर कर दो. ठीक है, अगर आपने शेयर कर दिया तो मैं आपको बताना चाहता हूं, जो हमारा रेवोल्यूशन है उसके हैशटैग्स ये भी हैं, सारा इंडिया पढ़ेगा आगे बढ़ेगा, हैशटैग सारा इंडिया पढ़ेगा आगे बढ़ेगा, हैशटैग क्वालिटी एजुकेशन फॉर ऑल. चलो अब आगे बढ़ते हैं, नाउ लेट्स बिगिन विद द टॉपिक. ओके, अब ये क्वेश्चन हमारा रह गया था पिछली क्लास में. अब ये क्वेश्चन है क्या यार, अभी क्वेश्चन ये है कि 3 different projectiles. अब ध्यान से सुनना, एक प्रोजेक्टाइल को तुमने ऐसे प्रोजेक्ट किया, U1 आपको दे रखा है यहाँ पे, देखो यहाँ पे 3 और 4 इसकी वेलोसिटी है, -3, 4 है ना, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 4 है, इसकी खाली जे में है 4 meters per second. ये प्रोजेक्टाइल ऊपर जाता है ऐसे, ये ऐसे जाता है, इसकी 6 है यहाँ पे 6 meters per second और 4 यहाँ पे. तो ये पैराबोलिक पाथ ऐसा है, क्लियर. अब इसमें बोला क्या गया है, नाउ दैट्स द इंपॉर्टेंट पार्ट. ये बोल रहा है कि अगर ये तीनों को एक पॉइंट से ही, अगर इन तीनों को इन सबका आइडेंटिकल बॉल्स है तो सबका मास सेम है. ठीक है, सबका मास सेम है, ध्यान से देखो, सबका मास सेम है, एम एम एम, और ये एक ही पॉइंट से आपने प्रोजेक्ट किए हैं, तो इनका जो सेंटर ऑफ मास है 3m कहां पे है, अभी सेंटर ऑफ मास यहीं पर है 3m. बट जब आप इसको प्रोजेक्ट करोगे आफ्टर सम टाइम, ये भाई यहां पे आ जाएगा, ये भाई यहाँ पे आ जाएगा, ये भाई यहाँ पे आ जाएगा, तो इनका सेंटर ऑफ मास भी तो कहीं मूव कर रहा है ना. इनका सेंटर ऑफ मास, ओके मान लो कि थोड़ा ये यहाँ पे आ गया, क्योंकि इसकी वेलोसिटी ज्यादा है ना, इसकी कम है, तो ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे है. एवरीवन प्लीज नोट, तो सेंटर ऑफ मास भी, ध्यान से देखो, इन तीनों का जो सेंटर ऑफ मास है, मान लो ये सेंटर ऑफ मास यहाँ पे आ गया, इन तीनों का ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है, तीनों का सेंटर ऑफ मास यहाँ पे आ गया, तो यार सेंटर ऑफ मास भी यहाँ से यहाँ पहुँच गया. तो अब आपको ये बात माननी पड़ेगी कि सेंटर ऑफ मास भी एक पैराबोला होगा, एक प्रोजेक्टाइल मोशन की तरह पैराबोला होगा. अगर ये तीनों प्रोजेक्टाइल मोशन कर रहे हैं तो इनका जो सेंटर ऑफ मास है, जो मूव कर रहा है एट एवरी इंस्टेंट, इट इज ऑल्सो डूइंग अ पैराबोलिक मोशन. बट इसको प्रूव कैसे करें, इसको प्रूव कैसे करें, अब मैं आपको बताता हूँ कि पैराबोलिक मोशन क्यों होगा. नाउ आई विल टेल यू एग्जैक्टली हाउ. अब इसका सोल्यूशन है नेक्स्ट पेज पे, बट आई विल टेल यू दैट दिस, इसका जो सेंटर ऑफ मास है उसकी
उसकी वेलोसिटी कैसे निकालेंगे, इनिशियल वेलोसिटी. मैंने आपको एक चीज बताई थी ना पिछली क्लास में, ध्यान से देखो, इनकी तीनों की वेलोसिटी दे रखी है, मास m, मास m, मास m, तीनों मासेस m m m है. तो व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास, इनिशियल वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास विल बी m1 u1 plus m2 u2 plus m3 u3 upon m1 plus m2 plus m3. यही होगी ना. तो ये क्या होगी, m into u1 vector plus m into u2 vector plus m into u3 vector. ये होगी divided by m plus m plus m, m plus m plus m. तो यार ये तो वेटेड एवरेज हुआ ही नहीं, सबका सेम मास है, तो ये बाई थ्री ही आ गया ना, यू वन प्लस यू टू प्लस यू थ्री बाई थ्री, क्योंकि एम कैंसिल हो गया. तो यार ये क्या हो गया, ये तो नॉर्मल एवरेज हो गया, यू वन वैक्टर प्लस यू टू वैक्टर प्लस यू थ्री वैक्टर अपॉन थ्री. ठीक है, तो इनका एवरेज निकाल लेते हैं. अब सेंटर ऑफ मास की, ये सेंटर ऑफ मास की इनिशियल वेलोसिटी है, देखते हैं कहां पे आती है. देखते हैं सेंटर ऑफ मास यहां जा रहा है या यहां जा रहा है, कहां जा रहा है देखते हैं भाई. अब चलो एवरेज निकालो जल्दी से, है ना, इन तीनों से जल्दी से यू सी ओ एम निकालो, है ना, यू सेंटर ऑफ मास निकाल लो. सी एम भी लिख सकते हैं, सी ओ एम भी लिख सकते हैं, मैं सी एम लिख रहा हूं. अब दो इन सबको ऐड करके डिवाइड बाई थ्री करना है, इन तीनों को ऐड करके डिवाइड बाई थ्री करना है. तो आई आई, तो ये कितना हो गया थ्री, है ना, थ्री आई कैप और फोर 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 ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व जे कैप. तो ये इनका सम हो गया, डिवाइडेड बाई थ्री हो गया, है ना, वही चीज यहां पर कर दी. ओके, ये चीज अपन ने ये चीज यहां पर अप्लाई कर दी, ठीक है, यहां पे अप्लाई कर दी. तो यार ये आ गया नाउ. अब क्योंकि ये आ गया है, अब जल्दी से इसको लिखो, ये क्या है, ये क्या है, वन आई कैप प्लस फोर जे कैप यू सेंटर ऑफ मास. अब बच्चों सिंपल सी बात है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तीनों के लिए क्या है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तीनों के लिए, इसके लिए जी है, इसके लिए जी है, इसके लिए जी है, वो भी लिखो, एक्सेलरेशन ऑफ सेंटर ऑफ मास, है ना. ध्यान से देखो, एक्सेलरेशन ऑफ वन क्या होगा, इस बॉल के लिए एक्सेलरेशन क्या है, माइनस जी जे कैप, है ना, जी इन द नेगेटिव डायरेक्शन, है ना. और यही यही सेम ए टू बी, यही होगा ए टू बी, सेम होगा ए थ्री भी, सेम होगा, क्लियर, ये सारे इक्वल हैं, ये सारे इक्वल हैं, ए वन इज इक्वल टू ए टू इज इक्वल टू ए थ्री इज इक्वल टू दिस, है ना, लिख देते हैं यार, चलो पूरा अच्छी तरीके से लिख देते हैं. इन सबका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यही होगा, ए वन ए टू ए थ्री. यहाँ पे देखो, ए वन प्लस, सॉरी ए वन प्लस नहीं, रुको, ए वन इज इक्वल टू ए टू इज इक्वल टू ए थ्री, ए टू इज इक्वल टू ए थ्री, सारे के सारे माइनस जी, सबकी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जी जी जी, तीनों के लिए जी है. तो सेंटर ऑफ मास के लिए क्या होगी, यही सेम फंडा एक्सेलरेशन के लिए भी लगा दोगे आप, यही सेम फंडा एक्सेलरेशन के लिए लगा दोगे. तो आप बोलोगे एक्सेलरेशन ऑफ सेंटर ऑफ मास इज इक्वल्स टू m1 m into a1 plus m, वही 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 सेम आ जाएगा, है ना, वेटेड एवरेज नहीं होगा क्योंकि वेट सबका सेम है, तो नॉर्मल एवरेज हो जाएगा, है ना, ये वेटेड एवरेज होता है. तो ये क्या होगा, m a1 plus m a2 plus m a3 upon m plus m plus m, m plus m प्लस एम. तो ये क्या हो गया, ये नॉर्मल एवरेज ही हो गया उसकी तरीके, है ना. तो जब आप इसको कैलकुलेट करोगे एवरीवन, व्हेन यू विल कैलकुलेट दिस, तो ये भी आ जाएगा ए वन प्लस ए टू प्लस ए थ्री बाय थ्री, तो ये भी माइनस जी जे कैप ही आ जाएगा. तो इसके लिए भी ग्रेविटी है. तो अब सेंटर ऑफ मास का क्या हो रहा है, अब आपको समझ में आ गया, सेंटर ऑफ मास की इनिशियल स्पीड ये है बच्चों, इनिशियल वेलोसिटी ये है और एक्सेलरेशन ये है, है ना. अब सेंटर ऑफ मास को ड्रॉ कर देते हैं ना पैराबोला की तरह. अब जल्दी से देखो, अब पर्पल इंक यूज करेंगे, सेंटर ऑफ मास, इन तीनों का जो सेंटर ऑफ मास है, एवरी वन फॉलो, ये सेंटर ऑफ मास है, सेंटर ऑफ मास, उसकी स्पीड क्या है, कम से कम एरिया में करना है इसको सॉल्व, है ना एवरीवन, जेई में भी ज्यादा पेपर नहीं मिलता है. अब यहां पे देखो, ये क्या है, वन, यहां पे स्पीड है वन और यहां पे स्पीड कितनी है फोर. तो देखो सही बनाया था मैंने, ये थोड़ा ज्यादा तेज चल रहा है, तो सेंटर ऑफ मास ऐसे जाएगा. सेंटर ऑफ मास विल ऑल्सो बी अ पैराबोला, इसके लिए भी ग्रेविटी है सेम जी, ये पैराबोला हो गया ना. अब आपको क्या निकालना था, इसका आपको टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है. अब क्वेश्चन ये हो गया, इसका इसका टाइम ऑफ फ्लाइट निकालो, इसका मैक्सिमम हाइट निकालो, इसका रेंज निकालो, खत्म खत्म कहानी, बस यही करना था आपको. ठीक है ठीक है, इसका सब कुछ निकाल लो, टाइम ऑफ फ्लाइट निकाल लो, रेंज निकाल लो, इसकी मैक्सिमम हाइट ये एच है, ये रेंज है, ओके, और टाइम ऑफ फ्लाइट भी निकाल लेंगे, टी इज इक्वल्स टू कैपिटल टी, ये क्या है वी वाई, सॉरी ये क्या है यू वाई, ये यू वाई है,
और ये UX है, ये UX है, है ना? तो मैक्सिमम हाइट क्या होती है एवरीवन, टाइम ऑफ फ्लाइट पहले निकालते हैं, 2uy/g होता है, टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता है 2uy/g, ठीक है, 2u sin theta/g, तो बस वैसे निकाल लो, टाइम ऑफ फ्लाइट इज इक्वल टू 2uy/g, क्या आ रहा है जल्दी से देखो, ये 5, तो ये क्या है 2 आ गया, 2 नहीं आया, रुको कुछ और आएगा, है ना, देखते हैं क्या आता है ना, 2uy/g, तो uy क्या है, uy इज 4, है ना, uy इज 4, तो 2 × 4 = 8/10, 0.8 सेकेंड आ गया आपका टाइम ऑफ फ्लाइट, है ना। रेंज क्या होगी, रेंज विल बी UX, मतलब अगेन स्पीड डिस्टेंस टाइम, अब आपको पता है यार ये टाइम ऑफ फ्लाइट पता है 0.8 सेकेंड है, और यहां पे यहां से ये डिस्टेंस निकालना है, तो R क्या होगा आपका, R हो जाएगा UX into time of light, है ना, समझ में आ रहा है, क्योंकि दोनों साइमल्टेनियसली प्रोजेक्टाइल मोशन रिवाइज कर लेना जाके, तो ये क्या होगा 1 × 0.8, तो ये भी हो जाएगा 0.8 मीटर, फॉर्मूला भी लगा सकते हो यार इससे आप एंगल निकाल लेना, मतलब बट वाई टू डू, वाई टू गो इन दैट मच, यूएक्स और यूवाई से कर लो सारे सॉल्व। एच कैसे निकालते हैं, एच क्या होता है ना, वर्टिकल मोशन में सीखा था, वर्टिकल मोशन वाले कॉम्पोनेंट से देख लो, UY²/2g था, है ना, एच क्या था, UY²/2g, तो ये क्या होगा 14/20, बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ही सॉरी 4 × 4 = 16 होता है, 16 × तो ये क्या है, कितना कितना प्यारा सवाल है, सारे 0.8 आ गए, सब कुछ 0.8 आ गया, 0.8 मीटर, ये सारे आंसर्स 0.8 हैं इसके, है ना, बहुत ही बढ़िया सवाल है, इट्स एन उमदा सवाल अमिताभ बच्चन की लैंग्वेज में। चलो एवरीवन नाउ लेट्स मूव ऑन एंड लेट्स हैव अ लुक एट द नेक्स्ट पार्ट। तो अगेन इसका आप देख लेना, ये एक्सप्लेनेशन है इसका, सबकी इनिशियल वेलोसिटीज, ये यू लेना, इसको वी यहाँ पे लिखा है बट समझ जाओ, ठीक है। सो बड़ा ही सिंपल था, और कैसे सॉल्व किया वो भी देख लिया अब आपने। अब बहुत सारे बच्चे ये पूछेंगे कि वॉट अबाउट इफ द प्रोजेक्टाइल एंड्स, मान लो कि एंड नहीं हो रहा है कभी, ठीक है, तो अगेन वो एक फ्लॉ था इस क्वेश्चन का, बट अगेन द ब्यूटिफुल थिंग टू रियलाइज इज कि वेन एवर दे आर इन मोशन, तो यार ये इसको फॉलो करेंगे, तो इनका जो सेंटर ऑफ मास है वो भी एक प्रोजेक्टाइल की तरह, देखो इसकी तरह सेंटर ऑफ मास भी ऐसे से मूव करता रहेगा, ठीक है। चलो वैसे एक चीज है, सबका टाइम ऑफ फ्लाइट सेम होगा, इन ये सारे के सारे सबका टाइम ऑफ फ्लाइट सेम क्यों होगा, UY/g, 2UY/g, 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 तो ये सारे प्रोजेक्टाइल मोशंस का टाइम ऑफ फ्लाइट, ये सारे एक ही टाइम पे नीचे गिरेंगे, तो जब ये नीचे गिरेंगे तो इनका सेंटर ऑफ मास भी तो नीचे गिर जाएगा, एक कहीं यहाँ पे पहुंच जाएगा, एक यहाँ पे पहुंचेगा, एक यहाँ पे वापस आएगा, तो सेंटर ऑफ मास भी तो नीचे आ जाएगा, तो अगेन इट्स अ वेरी बैलेंस्ड क्वेश्चन, गुड क्वेश्चन, वेरी वेरी गुड प्रॉब्लम, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगेन अगर आपको ये समझ में आ गया तो आई एम प्रीटी श्योर डिस्क्रीट में आपका कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ जाएगा, क्विज में कुछ ऐसे सवाल कराऊंगा जो डायरेक्टली जेई में आए हैं क्विज में, तो आपको प्लीज अगेन वो 7-8-9 बजे नहीं होता, वो थोड़ा कल की क्लास में करने की कोशिश करेंगे, वैसे कुछ सवाल करेंगे जो जेई में आए हुए हैं। उसके अलावा अब बात करते हैं सेंटर ऑफ मास ऑफ कंटिन्यूस बॉडीज, तो आज थोड़ी साइंटिस्ट वाली फील आएगी कि ये जो साइंटिस्ट कम फिजिसिस्ट कम मैथमेटिशियन थे, तो पहले तो दोनों सेम ही होते थे, ऐसा नहीं होता था कि अलग अलग होते थे, आज के टाइम में बहुत पॉपुलेशन बढ़ गया है तो यार अलग अलग होते हैं सारे डिपार्टमेंट, मैथ्स के अलग होते हैं, बट अगेन फिजिक्स इज नथिंग बट अगेन फिजिक्स के लिए मैथमेटिक्स एक टूल की तरह होता है, मैथमेटिक्स इज द टूल। तो अब देखो मैथमेटिक्स यूज करके कैसे सेंटर ऑफ मास निकाला जाए, अब अगर कोई मुझसे पूछे इस सिलेंडर का बता दो सर, मैं बोलूंगा सिलेंडर के बीच में ये है सेंटर ऑफ मास, कॉमन सेंस है, ज्योमेट्रिकल बॉडी, स्क्वायर प्लेट सर, है ना, इट्स एन इक्विलैटरल ट्रायंगल, तो सेंट्रोइड, मतलब सेंट्रोइड पे होगा आपका, सेंट्रोइड जो होगा इसका वहां पे सेंटर ऑफ मास होगा, ये रेक्टेंगुलर प्लेट है, मैं बोलूंगा जहां पे डायगोनल्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं बिल्कुल सेंटर में, एग्जैक्ट सेंटर, ओके दिस इज L/2, दिस इज B/2, यहां पे होगा सेंटर ऑफ मास, कॉमन सेंस की बात है, समझ गए, तो ये कॉमन सेंस की बात है। बट अभी तक हमने क्या किया था, अभी तक हमने डिस्क्रीट मासेस का किया था, मैंने बोला था कि अगर M1 पता है आपको, M2 पता है, M3 पता है, इनके पोजीशन वेक्टर्स पता है, R1, R2, R3, तो आप निकाल सकते हो, तो मैंने क्या बोला था, X सेंटर ऑफ मास इज इक्वल्स टू M1 R1 + M2 R2, यही बताया था ना, मतलब RCOM है ना, पोजिशन वैक्टर ऑफ द सेंटर ऑफ मास वॉज M1 R1 vector + M2 R2 vector + M3 R3 vector upon M1 + M2 + M3, इट वॉज अ वेटेड एवरेज ऑफ ऑल द वेक्टर्स, यहाँ पे 3 वेक्टर्स है ना, इनका वेटेड एवरेज लूंगा, कहीं बीच में कहीं आएगा, है ना,
जो ज्यादा भारी मास है उसके पास आएगा, समझ में आ गया। बट यहां पे क्या है, यहां पे तो इनफाइनाइट मासेस हैं, यहां पे डीएम वन डीएम टू डीएम थ्री डीएम फोर डीएम फाइव डीएम सिक्स इनफाइनाइट, क्योंकि यार अब अगर कोई मुझसे पूछे यार इसका सेंटर ऑफ मास निकालो, इसमें तो इनफाइनाइट एटम्स हैं, छोटे छोटे, मतलब एटम का भी छोटा हिस्सा ले लो, डीएम इज इनफाइनाइटली स्मॉल, है ना, डीएम इज इनफाइनाइटली स्मॉल, तो इनफाइनाइट डीएम्स होंगे, है ना। बट फॉर्मूला तो आप वही लगाओगे ना जो आपने पहले लगाया था वेटेड एवरेज का, चलो लगा देते हैं। तो आपने वही फॉर्मूला लगा दिया, आपने बोला आर सी ओ एम, सर आपने बताया था आर मतलब कैपिटल आर मतलब, मतलब इसको आर सी ओ एम ऐसे समझ में आता है तो ऐसे ले लो, हमने बोल लिया था आर सी ओ एम इज नथिंग बट एम वन आर वन, बट एम वन की जगह डी एम वन होगा, डी एम वन होगा, और ये इनफाइनाइट तक जाएगा, इनफाइनाइट तक जाएगा, और ये भी इनफाइनाइट तक जाएगा, और इस पूरे का मास था एम, ठीक है, पूरे का मास था एम, ठीक है, चला गया। उसके बाद अब ये n इनफाइनाइट है, n इज टेंडिंग टू इन्फिनिटी, n इज टेंडिंग टू इन्फिनिटी, तो ये समेशन हो गया, समेशन हो गया ना, डी एम आई आर आई, है ना, क्योंकि m1 r1 m2 r2, तो i लगा दिया, i की लिमिट डाल दी आपने 1 से n। बट यार ये तो इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट का समेशन क्या होता है, अगेन बेसिक मैथमेटिक्स में पढ़ाया था, अगर इनफाइनाइट चीजें समेशन में आ रही हैं, ऐड हो रही हैं, तो इंटीग्रेट करना होता है, तो यार यहां पे समेशन की जगह आप इंटीग्रेशन का सिंबल लगा दोगे, तो ये क्या हो जाएगा, डी एम आर वेक्टर अपॉन डी एम आर अपॉन इंटीग्रल डीएम। सिमिलरली अगर आपको एक्स वाई कोऑर्डिनेट में करने की इच्छा है, अगर एक्स वाई कोऑर्डिनेट में करने की इच्छा है तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, है ना, आई कैन जस्ट राइट एक्स सी ओ एम विल बी इक्वल टू इंटीग्रल डीएम एक्स स्टार। अब ये बुक्स में स्टार नहीं होता, एक्स ही होता है, बट अब आप समझो मैंने एक्स स्टार क्यों लिखा है, मैं बताऊंगा बाद में, बताऊंगा अभी कुछ नहीं बताऊंगा, जब प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो सबको समझ में आ जाएगा कि सर ने ये स्टार क्यों लगाया है, क्योंकि यहां पे सबसे ज्यादा मिस्टेक्स कमिट होती हैं। मैं बता रहा हूं, मैंने खुद ने की थी, व्हेन आई वाज अ किड मैंने सेम मिस्टेक की थी, एक्स स्टार कभी नहीं लगाता था, तो अगेन फिर से कर रहा हूं, एक्स स्टार लगा रहा हूं यहां पर मैं, ये रेस टू द पावर नहीं है, ये एक स्टार है ना, कीड़ा है वो, तो ये क्या होता है बताऊंगा, ठीक है, तो इसको याद रखना, एक्स सी ओ एम ये होता है, वाई सी ओ एम क्या होता है, और जेड सी ओ एम भी निकाल सकते हो थ्री डी वाले के लिए, डी एम, अभी कुछ समझ में नहीं आएगा जब तक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करोगे, जब तक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करोगे कुछ समझ में नहीं आएगा, बट ये दो फॉर्मूले यूज करेंगे हम, ये दो प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, यूज करेंगे हम। अगर मैं आपको बोलूं एक बिस्किट का, मैंने बताया था ना एक प्रॉब्लम दिया था, अगर मैं बोलूं बिस्किट का ये कंटिन्यूस मास है, बिस्किट का सेंटर ऑफ मास निकालो, तो बोलोगे बिस्किट के बीच में, बिल्कुल, बट अगर मैं बोलूंगा आधा बिस्किट अब इसका निकालो, अब कैसे निकालोगे, अगर मैं बोलूं आधी रिंग, आधी रिंग में, तो बस आप इतना बोल सकते हो कि सर यहां पे कहीं है, यहां पे इस एक्सिस में इट इज सिमेट्रिक, यहां पे कहीं है सेंटर ऑफ मास, बट हमें नहीं पता कि किस हाइट पे, तो वो सारी चीजें अब हम पढ़ेंगे और इनसे डिराइव करेंगे, ठीक है, इनको मिटा देते हैं, ये कचरा मिटा दिया, बस ये इंपॉर्टेंट चीजें ये याद रखना, ठीक है। अब इसको कैसे अप्लाई करना है, वैसे तो ये भी याद नहीं रखना है, क्योंकि जेई में ऐसे सवाल नहीं आते कि जहां पे सेंटर ऑफ मास निकालना होता है, बहुत रेयरली आएगा, जनरली आपको कुछ चीजों का सेंटर ऑफ मास अगर आपके टिप्स पे हो तो बहुत अच्छा रहता है, फिजिक्स में लगेज कम रहेगा, ये मैं आपको पहले से बता रहा हूं, बट अभी प्लीज फोकस करते रहना। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है सेंटर ऑफ मास को निकालने के लिए ऑफ कंटिन्यूअस बॉडीज, तो इनको हम यूज करेंगे टू फाइंड द सेंटर ऑफ मासेज ऑफ कंटिन्यूअस बॉडीज। अब ये कैसे डिराइव हुआ है ये भी समझ में आ गया, हमने यहां पे देखा ना कैसे डिराइव हुआ, एक कंटिन्यूअस बॉडी उसमें बहुत सारे डीएम्स है, तो डीएम पहले क्या करते थे एम वन आर वन, तो यहां पे भी ये छोटे छोटे मासेज ही तो है बट इनफाइनाइट है, तो इनफाइनाइट है तो पहले इससे ये मिल जाएगा और ये डीएम वन डीएम टू ये समेशन ऑफ डीएम होगा, बट समेशन इज फॉर इनफाइनाइट आइटम्स, तो इंटीग्रेट इंटीग्रेट कर दिया, ठीक है। तो ये ऐसे आपका आर के लिए आया, सिमिलरली एक्स के लिए भी ऐसे ही तो आता था, एक्स सी ओ एम के लिए क्या लिखते थे, अगर सबके कोऑर्डिनेट्स होते तो ऐसे लिखते, तो ऐसे ही एक्स सी ओ एम वाई सी ओ एम और जेड सी ओ एम डिराइव हो जाते हैं, ठीक है, इनसे आपको निकालना पड़ता है। अब इसको यूज करेंगे, ये मत सोचो कि सर ने यहीं पर छोड़ दिया, इसको यूज करेंगे। अब ये देखो यहां पे हर बुक में एक्स लिखा होता है, बट मैं वाई स्टार जेड स्टार करूंगा इसको, मैं बताऊंगा क्यों। ये जो एक्स होता है ना, दिस इज द एक्स कोऑर्डिनेट ऑफ द एलिमेंट, मैं यहां पे लिख देता हूं, चलो, है ना, वाई आई एम पुटिंग द स्टार, क्योंकि ये क्या है, दिस इज द एक्स कोऑर्डिनेट ऑफ एलिमेंट डीएम। अभी कुछ समझ में नहीं आया कि एलिमेंट क्या है सर, ये डीएम का मतलब बताऊंगा, डोंट वरी, आई विल टेल यू एज वी गो हेड, आई विल टेल यू। चलो अब कुछ न्यूमेरिकल्स करते हैं, न्यूमेरिकल्स तो क्या मतलब, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड, है ना। अब यार ये सिंपल सा सवाल है कि एक रॉड है ना, अब जैसे ये एक रॉड है ना, अब अगर कोई मुझसे पूछे कि इस रॉड का सेंटर ऑफ मास कहाँ है, मैं बोलूंगा एग्जैक्टली बीच में,
अगर यूनिफॉर्म रॉड है, यहां से हल्की यहां से भारी नहीं, यूनिफॉर्म है तो सेंटर में ही होगा, ज्योमेट्रिकल सेंटर, बिल्कुल सही बात है। इसका आंसर आएगा एल बाई टू पे। आप बोलोगे सेंटर ऑफ मास कहां पे है, अब ध्यान से देखो सेंटर ऑफ मास कहां पे है ना, बेसिक मिस्टेक, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, सबको कॉमन सेंस से पता है कि यहां पे बीच में होगा, ये एल है तो ये कोऑर्डिनेट क्या है एल कॉमा जीरो, ये कोऑर्डिनेट क्या है जीरो कॉमा जीरो, इसके बीच में होगा। आप क्या लिखोगे सेंटर ऑफ मास इज एट एल बाय टू कॉमा जीरो। बट इसको डिराइव कैसे किया जाए, इसको डिराइव करते हैं, जल्दी जल्दी से डिराइव करते हैं इसको। तो अब मैं बोलता हूं, ध्यान से सुनना है ना एवरीवन, मैं बोलूंगा लेट्स टेक एन एलिमेंट एट अ जेनरिक पॉइंट एट अ डिस्टेंस एक्स, आई टेक अ छोटा सा एलिमेंट ऑफ विड्थ डी एक्स, विड्थ डी एक्स का मैंने एक छोटा सा एलिमेंट ले लिया एक्स पे डी एक्स। अब इसमें मास कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, अब ये देखो ये रॉड है, इसका कोई वॉल्यूम नहीं, इसका कोई एरिया नहीं, लेंथ में मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेंथ में मास है पूरा डिस्ट्रीब्यूटेड, इसकी जीरो वॉल्यूम है, जीरो एरिया है, इसमें लेंथ में डिस्ट्रीब्यूटेड है एरिया, तो लीनियर मास डेंसिटी होगी क्योंकि लाइन में एरिया है, लीनियर मास डेंसिटी होगी। तो लीनियर मास डेंसिटी इज डिनोटेड लाइक दिस, सो लीनियर मास डेंसिटी इज एम बाय एल, मास एम इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन एल लेंथ, वन मीटर की लेंथ है ये, है ना, तो ये क्या हो गया एम बाय एल मास अपॉन लेंथ, है ना, दिस विल बी के जी पर मीटर, ठीक है, ये ऐसे लिखा है। तो ये लीनियर मास डेंसिटी है, तो कोई मुझे क्या ये बता सकता है कि इस मास का इस एलिमेंट का, ये छोटा सा मास है, बहुत छोटा सा मास है जिसकी विड्थ है dx, तो ये छोटा सा मास है ना, ये पूरा मास m है, ये छोटा सा जो मास है एलिमेंट, तो मैं यहां पे ये लिख रहा हूं एलिमेंटल मास dm इज इक्वल्स टू, एलिमेंटल मास डीएम कितना होगा, लीनियर मास डेंसिटी इंटू लेंथ इज, है ना, ये एक मीटर का है, तो डीएक्स लेंथ का कितना होगा, ये होगा म्यू इंटू डीएक्स, लीनियर मास डेंसिटी इंटू लेंथ ऑफ एलिमेंट, लीनियर मास डेंसिटी इंटू द लेंथ ऑफ द एलिमेंट, लीनियर मास डेंसिटी अप इंटू लेंथ, समझ में आ गया। अगर ऐसे समझ में नहीं आया पहले देख लो इससे क्या आएगा, इससे ये तो एक तरीका है, इससे क्या आएगा एम बाई एल इंटू डीएक्स, या ऐसे समझ लो डीएक्स अपॉन एल, है ना, या और यूनिटरी मेथड ऐसे समझ लो dx अपॉन लेंथ, है ना, ये रेशियो होगा मास का, ऐसे समझ लो dx अपॉन l इंटू मास, वो उसका मास होगा, या लीनियर मास डेंसिटी इंटू dx लेंथ, है ना, मतलब बात तो सेम ही है, इससे भी यही आ रहा है, इससे भी तो यही आ रहा है m by l dx, ओके। अब बात आई, अब ये पूरा का पूरा मास एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है, तो सेंटर ऑफ मास, ये तो सिमेट्री से हमें पता चल गया, ये तो कॉमन सेंस से पता चल गया। अब यहां पे देखो सिमेट्री, आप लिखोगे वाई सीओ एम इज जीरो, क्योंकि यार वाई ऊपर तो कोई मास ही नहीं है, तो वाई सीओ एम हैज टू बी जीरो, ये तो पता चल गया आपको सिमेट्री से, है ना, सिमेट्री लिख दो यहां पर, सिमेट्री एक्स सीओ एम निकालना है, चलो निकालते हैं एक्स सीओ एम क्या था, ध्यान से सुनना, एक्स सीओ एम था डीएम x स्टार, है ना, अपॉन इंटीग्रल dm, है ना। अब ये बुक्स में नहीं लिखा होता है, मैंने क्यों लिखा है x स्टार, क्योंकि ये x कोऑर्डिनेट है एलिमेंट का, जो आपने जेनरिक एलिमेंट लिया था उसका कोऑर्डिनेट है, ये कोऑर्डिनेट क्या है उसका x ही है, यहां पे x ही है, इसका कोऑर्डिनेट क्या है x कॉमा जीरो, ठीक है, ये x कोऑर्डिनेट हो गया, ये x स्टार हो गया, ठीक है, इस केस में यहां पर लिख रहा हूं मैं, इस केस में ये x ही होगा, x ही होगा, ठीक है, और dm जो भी आया था वहां पे लिख दो। अब ये इंटीग्रेशन से आपका l by 2 कैसे आता है दिखाता हूं, वो डालो इसमें, ये जो dm था यहां पे डालो m by l dx इंटीग्रल, और ये क्या हो जाएगा इंटू x, है ना, और इंटीग्रल dm क्या होगा, ये मास ही हो जाएगा, दिस विल बी द मास ओनली, इंटीग्रल dm विल बी द मास कैपिटल m, पूरा मास इंटीग्रल, बट यार पूरा मास आपको लाके भी दिखा दूंगा मैं, वैसे आपको लाके भी दिखाना पड़ेगा, रुको ये कैसे आता है वो भी देख लो, अगर मैं पूरा करता भी ना यहाँ पे डीएम, यहाँ पे भी डालो, चलो एम बाय एल इंटू डीएक्स, अब यार ये तो कांस्टेंट है ना, इसको तो बाहर निकाल लो, या यार ये तो निकल जाएगा, तो ये तो कट ही जाएगा, चलो इसका तो कट गया, क्लियर। नाउ इंटीग्रेशन से साइन है,
डेफिनेट इंटीग्रेशन. तो यार अगर आपने एलिमेंट यहाँ पे लिया है एट अ डिस्टेंस एक्स, तो सारे एलिमेंट लेने पड़ेंगे ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक सारे एलिमेंट लेने पड़ेंगे. लिमिट्स क्या होंगी? लिमिट्स विल बी फ्रॉम एक्स इज इक्वल्स टू जीरो, आपने एट अ डिस्टेंस एक्स डी एक्स लिया ना, लिमिट्स विल बी फ्रॉम एक्स इज इक्वल्स टू जीरो टू एक्स इज इक्वल्स टू एल. दीज आर द लिमिट्स ऑफ एक्स, क्योंकि आपको लिमिट्स ऑफ एक्स ही तो डालनी है. चलो लिमिट्स ऑफ एक्स डालते हैं एवरी वन. तो यहाँ पे आप लिमिट्स ऑफ एक्स डालोगे तो यहाँ पे लिखोगे एक्स इज इक्वल्स टू, देखो यहाँ पे ध्यान से, एक्स इज इक्वल्स टू जीरो से एक्स इज इक्वल्स टू एल. ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है फिजिक्स में, लिमिट्स डालना, है ना? ठीक है, इसी से मैथ्स का भी डेफिनेट इंटीग्रेशन समझ में आता है. तो ये आपने लिमिट्स डाल दी. अब यार ये मैथ्स का सवाल है ना, अच्छा मैथ का सवाल कैलकुलस. तो ये क्या होगा जल्दी से देखो. सो दिस विल बी, है ना, यहाँ से एक्स सी एम, ये क्या आएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, तो ये आ जाएगा एल स्क्वायर बाई टू और नीचे आएगा एल. ठीक है, बिकॉज एक्स लिमिट्स डालोगे तो यही आएगा. तो ये क्या आ जाएगा एल बाई टू. एल बाई टू इज योर एक्स सेंटर ऑफ मास. इतनी आसानी से डिराइव हो गया. तो आपको मैंने बताया था ना सेंटर में होगा, ऐसे डिराइव भी हो जाता है. तो अब आपको ये समझ में आ गया कि ये यूज कैसे करते हैं, ये फॉर्मूला यूज कैसे करते हैं, है ना? तो एक सिंपल एग्जांपल से आपको समझ में आ गया कि ये डीएम क्या होता है. एक एलिमेंट जो आप लेते हो, आपने बहुत सारे छोटे छोटे एलिमेंट करके पूरी रॉड को स्केल कर दिया. चलो अब इसका सवाल देखते हैं. एक बहुत ही सिमिलर सवाल जेई में भी आया था, और ऐसे सवाल आते रहते हैं, है ना? अब देखना वो सवाल क्या था. अब नेक्स्ट सवाल में देखते हैं. तो ये इसका 3-4 पन्ने वाला सोल्यूशन है बुकेश. अब ये देखो, अब ये एक ऐसी रॉड है, ये ऐसी रॉड नहीं है, अब ये एक ऐसी रॉड है जो यहां से तो बहुत हल्की है. यहां पे देखो वाइट है ना, हल्की है, हॉलो है थोड़ी. फिर ये इसकी बढ़ती जा रही है, कंटिन्यूअसली बढ़ती जा रही है. इसकी लीनियर मास डेंसिटी इज डिपेंडेंट ऑन लेंथ, है ना, हर एक्स पे डिपेंडेंट है. अब ये देखो लीनियर मास डेंसिटी क्या है, एल नॉट अपॉन एल, ये तो कॉन्स्टेंट है, इंटू एक्स, इट इज डिपेंडेंट ऑन एक्स, एक्स कॉर्डिनेट पर डिपेंडेंट है. तो ये क्या है एक्स इज इक्वल्स टू जीरो और ये क्या है एक्स इज इक्वल्स टू एल. समझ रहे हो मेरी बात? तो यहां पे डेंसिटी क्या होगी, यहां पे डेंसिटी देखो, यहां पे डेंसिटी क्या है जीरो, है ना, यहां पे एक्स को जीरो डालो. यहां पे अगर आपको यहां पे डेंसिटी निकालनी है तो आप एक्स को क्या डालोगे, एल डाल दोगे. तो क्या हो जाएगा एल नॉट एल इंटू एल, तो एल नॉट हो जाएगा. तो यहां पे डेंसिटी जीरो है, यहां पे डेंसिटी एल एल नॉट है. तो जीरो से एल नॉट से वेरी कर रही है. एल बाई टू पे क्या होगी, एल नॉट बाई टू होगी डेंसिटी. तो डेंसिटी इंक्रीज करती जा रही है. डेंसिटी, लीनियर मास डेंसिटी इज नॉट कॉन्स्टेंट, इट इज इंक्रीजिंग एज यू आर गोइंग राइट. एज यू आर गोइंग राइट लीनियर मास डेंसिटी इज इंक्रीजिंग. अब कैसे करें, अब तो आपको वैसे ही करना पड़ेगा जैसे आपने प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व किया था. अब आप ये बोल सकते हो यहां पे हल्का है यहां पे भारी है, यहां पे हल्का है यहां पे भारी है, तो इसका आंसर इसके बाद ही होगा. सेंटर ऑफ मास यहां नहीं होगा, कहीं यहां पे होगा, है ना? तो यार ये तो कॉमन सेंस से हटा दो, ये तो कॉमन सेंस से हटा दो. अरे यार ऑप्शंस कितने घटिया हैं, कितने घटिया ऑप्शंस हैं. अगर नन ऑफ दीज नहीं होता तो ये दो तो हो ही नहीं सकते, कॉमन सेंस की बात है. यहां से भारी हो रहा है ना, सेंटर ऑफ मास का यहीं पर होगा, अब हमें नहीं पता कहां होगा. चलो इसको सॉल्व करते हैं, ये 2L/3 आना चाहिए. चलो अब इसको 2L/3 लाते हैं, 2L/3 लाते हैं. हाउ कैन इट बी 2L/3, लेट्स सी दिस. तो मैं बोलता हूं, एवरी वन प्लीज सी, मैं बोलता हूं एट अ डिस्टेंस एक्स आई विल टेक एन एलिमेंट विच इज वेरी स्मॉल, बड़ा बना रहा हूं यहां पर. I'll take an element of width dx. ठीक है, width dx. अब इस छोटे से element का mass लिख दो, छोटा सा mass होगा, है ना? और symmetry से पता है कि y center of mass zero होगा, y com zero होगा. ये तो symmetry से पता है. x center of mass निकालना है, ठीक है? x center of mass निकालना है, ठीक है? तो अब आपको ये पता है कि x cm will be integral dm x star, है ना? इंटू इंटीग्रल डीएम. पूरा मास एम है, पूरा मास एम है. अब मैं बार बार ये वो नहीं करूंगा जो मैंने पिछली बार किया था ना, अब मैं इसको जाने दूंगा, इसको मैं मास एम ही लिख दूंगा. बार बार इसको करने की जरूरत नहीं, वही आएगा, है ना? अब देखना मैं क्या करता हूं. एवरी वन प्लीज सी, नाउ हाउ विल आई गेट दिस, नाउ दिस डीएम बच्चों इज लीनियर मास डेंसिटी. लीनियर मास डेंसिटी विच इज गिवन टू यू एट अ डिस्टेंस एक्स, आपको पता है एट अ डिस्टेंस एक्स ये है, यहाँ पे लीनियर मास डेंसिटी ये होगी. ओके, यहाँ पे लीनियर इस एलिमेंट की लीनियर मास डेंसिटी ये है, क्योंकि एट अ डिस्टेंस एक्स है, एक्स पे यही है. ओके, तो इसका मास क्या होगा, लीनियर लेंथ इंटू लीनियर मास डेंसिटी. तो मैं लिखूंगा इट विल बी म्यू इंटू द लेंथ, लीनियर मास डेंसिटी इंटू लेंथ इज मास. सिमिलरली वॉल्यूम इंटू वॉल्यूमेट्रिक डेंसिटी इज मास, है ना? एंड एरियल मतलब वो बाद में करेंगे, है ना? म्यू इज लीनियर मास डेंसिटी, रो होता है वॉल्यूमेट्रिक नॉर्मल डेंसिटी जो आप पढ़ते थे अभी तक. तो डी एम इज इक्वल टू म्यू डी एक्स,
चलो म्यू को लिखो, म्यू क्या है, एवरी वन प्लीज सी, म्यू इज एल नॉट बाय एल इंटू एक्स डी एक्स, ठीक है, ये आपका हो गया डीएम। इसको हम यूज करेंगे जहां जहां यूज करना होगा। चलो इसको यहां पे डालते हैं, है ना, इसको मैं डायरेक्टली एम लिख देता हूं, वैसे एम ही आएगा, इसको वन बाय एम लिख दिया, ठीक है, इस चीज को मैंने डायरेक्टली एम लिख दिया और ये हो जाएगा इंटीग्रल, है ना, डीएम एक्स स्टार करते हैं। अब पहले ही पूछ लो, है ना, अब इसको मैं एम लिख रहा हूं, ठीक है, डीएम एक्स स्टार, एक्स स्टार क्या मतलब, इस एलिमेंट का एक्स कोऑर्डिनेट, ये जो छोटा सा एलिमेंट है डीएम, इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट ऑफ एलिमेंट क्या है, यहां पे देख रहा हूं मैं एक्स कॉमा जीरो, ये एक्स ही है, इसको एक्स ही डालना है यहां पे, है ना, हमेशा एक्स नहीं डालना है, यहां पे एक्स डालना है। तो यार अब ये क्या होगा, जल्दी से देखो, एल नॉट, और यहां पे मुझे इंटीग्रेट करना पड़ेगा जीरो से, सारे एलिमेंट इंटीग्रेट करने पड़ेंगे ना, तो एलिमेंट तो ये देखो ये हो जाएगा एल नॉट अपॉन एल एक्स डी एक्स, ये तो डीएम हो गया, इंटू एक्स, एक और इंटू एक्स, बस ये है मेरा आंसर, मतलब आंसर अभी भी नहीं क्योंकि लिमिट्स नहीं डाली है, अब लिमिट्स डालो जल्दी से, लिमिट्स डी एक्स की होंगी, तो एक्स इज इक्वल टू जीरो से एक्स इज इक्वल टू एल, सारे एलिमेंट्स को इंटीग्रेट करना है, बस इससे आंसर आ जाएगा आपका। लगाना आना चाहिए इसको, खाली याद रखने से नहीं होगा, लगाना आना चाहिए, ठीक है, लगाना इज अ इंपॉर्टेंट पार्ट। चलो आगे बढ़ते हैं, नाउ एवरी वन प्लीज सी दिस, तो यार ये तो बाहर ले लो, है ना, तो ये क्या आ जाएगा, वन बाय एम, कुछ गड़बड़ हो रही है, रुको, आई थिंक वी हैव डन सम मिस्टेक समवेयर, क्या मिस्टेक हो सकती है, एवरीवन, एम तो नहीं आना चाहिए ना, मिस्टेक क्या हो सकती है, नहीं डीएम कैंसिल नहीं होगा, रुको, इसको एम नहीं लेते यार यहाँ पे, एवरीवन लेट्स नॉट टेक दिस एज एम, ये जो हमने यहाँ पे किया है ना, लेट्स नॉट टेक इट बिकॉज यहाँ पे वेरी कर रहा है, आई टेल यू, मैं वापस आऊँगा आपके लिए इस पे, है ना, लेट्स नॉट डू दिस, अभी इसको हटाते नहीं है, ठीक है, इसको हटाते नहीं है, क्योंकि यार ये जो मास एम है ना, ये जो मास एम है, ये मान लो कि ये गिविन ही नहीं है, तुम्हें, है ना, इट इज़ कन्फ्यूजिंग मी, आई टेल यू वाई ये क्यों होता है, बाद में बताऊंगा, बट इसको ऐसे मत लो, ठीक है, इसको पूरी तरीके से करेंगे, साक्षात तरीके से करेंगे, तो ये वन बाय एम हटा रहा हूँ मैं यहाँ से, तो ये अब ये नीचे वाला भी लिखूंगा मैं, एवरी वन प्लीज सी, ये नीचे वाला भी लिखूंगा इंटीग्रल डी एम, स्पेशली जहाँ पे लीनियर मास डेंसिटी वेरी करती है वहाँ पे ऐसे ही करना है, तो ये क्या होगा, एवरी वन प्लीज सी, इंटीग्रल डी एम क्या है, एल नॉट बाय एल इंटू एक्स डी एक्स इंटू एक्स डी एक्स, अब इसमें भी लिमिट्स लगाओ, इसमें भी डी एक्स आ रहा है ना, तो इसमें भी लिमिट्स लगाओ, एक्स इज इक्वल टू जीरो से एक्स इज इक्वल टू एल, एक्स इज इक्वल टू जीरो से एक्स इज इक्वल टू एल, तो यार ये तो कांस्टेंट है, ये तो बाहर आ जाएगा एनीवेज, इसको मरना ही है एनीवेज, कांस्टेंट को तो मरना ही है, खत्म करो, ठीक है, तो यार ऊपर क्या आएगा, एवरी वन प्लीज सी, ऊपर क्या आएगा, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन है, तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री हो जाएगा इसका इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू एक्स, एक्स स्क्वायर डी एक्स, और नीचे वाले का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वेयर बाय टू, है ना, एक्स स्क्वेयर बाय टू, एम आई डूइंग दिस करेक्ट बच्चों, ठीक है, तो ये आ गया, तो रुको, कुछ गड़बड़ हो रही है यार, गड़बड़ तो नहीं हो रही, अब यहाँ 2L बाई 3 आ जाएगा इससे, है ना, इससे 2L बाई 3 आ जाएगा, आपको लिमिट्स डालनी थी इसमें, लिमिट्स क्या होंगी, 0 से L, तो ये आ जाएगा आपका 2L बाई 3, देख लेना, ये आ जाएगा L क्यूब बाई 3 और ये आ जाएगा L स्क्वायर बाई 2, तो ये कट के L हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, 3 नीचे और 2 ऊपर, ठीक है, 2L बाई 3, तो ये आपका आ गया X सेंटर ऑफ मास, ठीक है, बड़ा ही सिंपल था, ठीक है, इट वॉज वेरी सिंपल, 2L बाई 3, क्लियर, अब आगे बढ़ते हैं, Now let's move on. Okay, so now let's have a look at the next part of today's class, and that is center of mass of continuous bodies. अब जैसे ये body है, ये बहुत अच्छा खिलौना है जो लोगों ने देखा होगा, जहाँ पे ये eagle है, eagle का बहुत सारा mass यहाँ पे है, but आप balance कर पाते हो, क्यों? क्योंकि उसके जो पंख है ना, अगर आप notice करो, उसके जो पंख है
वो यहाँ पे, अगर यहाँ पे मैंने ईगल को बैलेंस किया है तो उसके पंख यहाँ पे है, बहुत सारा मास यहाँ पे है और बॉडी जो हमें दिखती है वो यहाँ पे दिखती है. तो हम पंख को नोटिस नहीं करते बिकॉज इट इज अवे फ्रॉम द फिंगर एंड दैट इज वाई दिस बैलेंसेज. इन सबका सेंटर ऑफ मास इसकी बीक पे आ जाता है और सेंटर ऑफ मास के ऊपर आप अगर उंगली रखोगे तो बैलेंस हो ही जाएगा ना यार, बैलेंस हो ही जाएगा. तो अगेन सबको पता है कि इस बॉटल को मैं बैलेंस करूंगा तो सेंटर ऑफ मास बीच में है तो यहाँ पे ही मुझे उंगली रखनी पड़ेगी. अगर यहाँ पे रखूंगा तो नहीं होगा बैलेंस, है ना. तो फंडा भी इसमें यही है, इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ पे आ जाता है, उंगली आ जाता है. द वे इट इज डिजाइंड इज इट इज वेरी डिसेप्टिव. क्योंकि डिसेप्टिव क्यों है, क्योंकि अगर आप ईगल को देखोगे तो एवरीवन प्लीज सी, ये ईगल की बीक है तो उसके बहुत सारे विंग्स यहां पे होते हैं, आगे होते हैं, है ना, और ये भारी होते हैं विंग्स. तो आपको तो बॉडी ऐसे दिखती है बट आपको ये नहीं पता कि इसका सेंटर ऑफ मास यहां है, इन दोनों का सेंटर ऑफ मास कहीं यहां पे हवा में होगा तो इन दोनों का सेंटर ऑफ मास यहां पे हो जाएगा, समथिंग लाइक दैट. इसलिए ये इसको बैलेंस कर पाता है. चलो वैसे ये डिस्कस करना नहीं था बट आपको समझ में आ गया, है ना. अब देखो सिमेट्रिक बॉडीज बड़ी सिंपल होती हैं. रिंग का सेंटर ऑफ मास सेंटर में है, बिस्किट या डिस्क यहां पे है, स्क्वायर प्लेट बिल्कुल बीच में है, क्यूब, क्यूब के जो बीच में ए बाई टू कॉमा ए बाई टू कॉमा ए बाई टू होता है वहां पे है उसका सेंटर ऑफ मास. सिलेंडर में, सिलेंडर के एक्सिस के सेंटर में है, सिलेंडर के एक्सिस के सेंटर में है. सबको पता है, बड़ा ही सिंपल है ना, सिमेट्रिक बॉडीज के लिए. अब हम निकालेंगे बहुत सारी चीजों का. अब जैसे कि सेमी रिंग का क्या होता है, अब मैं आपको पहले बता देता हूं, ये रिजल्ट्स आपको पता होने चाहिए, यू शुड नो दीज रिजल्ट्स. सेमी रिंग का होता है बेस से 2r बाय पाई, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. 2r बाय पाई ऊपर होता है सेमी रिंग का. हॉलो कटोरी का होता है r बाई टू पे, इसका 3r बाय 8, है ना. कटोरी, अगर इफ देर इज अ कटोरी हॉलो हेमिस्फीयर तो होता है r बाई टू पे. इफ देर इज अ भरी हुई कटोरी देन इट इज अ लिटिल लेसर, नीचे थोड़ा और नीचे होता है. जैसे 0.5 आ रहे ना, ये 0.5 से थोड़ा कम है, 3 बाय 8 है, 4 बाय 8 नहीं है, 3 बाय 8 है, तो और पास होता है बेस से, तो ये होता है 3r बाय 8 पे, है ना. ये होता है 4r बाय 3 पाई. ये दोनों थोड़े मुश्किल होते हैं याद रखना, क्योंकि जो सेमी रिंग और हाफ अ बिस्किट में पाई का फैक्टर आता है, पाई नीचे आता है, तो यहाँ पे 2r बाय पाई आता है ना, क्योंकि खाली रिंग है और यहाँ पे क्योंकि बहुत सारा मास है तो बहुत सारे नंबर्स होंगे, 4 है, अगेन दैट्स अ वियर्ड लॉजिक बट अंडरस्टैंड, 2, 3, 4 सारे नंबर्स आ जाते हैं यहाँ पे. यहाँ पे आता है 2r बाय पाई, इट्स अ सिंपल सेमी रिंग. इफ इट्स अ सेमी डिस्क इट विल बी 4r बाय 3 पाई. इनको डिराइव भी करेंगे, ठीक है, इनको डिराइव भी करेंगे. सिमिलरली सॉलिड हेमिस्फेयर में होता है 3r बाय 8, और यार ये बहुत सिंपल है, हॉलो कोन. हॉलो कोन मतलब इसमें आइसक्रीम नहीं भरी हुई है ना, तो हॉलो कोन में, अब एक कॉर्नेटो वाला कोन है, इसमें वो निकला नहीं है, वो बल्ब नहीं निकला हुआ है, तो अगेन अगर एक हॉलो कोन है तो h बाय 3 पे होगा. जैसे ही आपने आइसक्रीम डाल दी, भर दी आइसक्रीम इसमें, है ना, कॉर्नेटो की तरह, तो ये कोन हो जाएगा आपका h बाय 4, h बाय 3 से h बाय 4 हो जाएगा, ठीक है. तो ये कुछ चीजें जो आपके टिप्स पे होनी चाहिए, जो आपको पता होनी चाहिए, और इसी बात पे हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा. एवरीवन नाउ लेट्स एक्चुअली डू दिस. सेंटर ऑफ मास ऑफ अ यूनिफॉर्म सेमी रिंग, ठीक है, सेमी रिंग का सेंटर ऑफ मास निकालते हैं. अब मैं थोड़ा जल्दी करूंगा बिकॉज वेरी इंपॉर्टेंट कि मैं इसको जल्दी करूं. एवरीवन प्लीज सी, तो ये एम और आर रेडियस की रिंग है, है ना, रिंग है. यहां पर रिंग नहीं है. एवरीवन प्लीज लेट मी इंश्योर यू, रुको एक मिनट, है ना, ये रिंग नहीं है, ठीक है, ये रिंग नहीं है, ये जो यहाँ पे ड्रॉन है ये रिंग नहीं है, तो मैंने इसको मिटा भी दिया है, ठीक है. तो ये एवरीवन के नोटिस, ये रिंग नहीं है, बस ये रिंग है. तो सारा मास कहाँ पे, लेंथ में डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेंथ में डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं, लेंथ में पूरा मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, लेंथ में पूरा मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, रुको यार, ठीक है, हाँ, लेंथ में पूरा मास डिस्ट्रीब्यूटेड है. कितनी लेंथ है इसकी, पाई आर लेंथ है, है ना, तो लीनियर मास डेंसिटी लिख दो रिंग की. मास इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन हाउ मच लेंथ, पाई आर, है ना, ये लीनियर मास डेंसिटी है. मास एम इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन पाई आर, 2 पाई आर का आधा, तो पाई आर, ये इसका लीनियर मास डेंसिटी होगा. ये आपका स्टेप वन है, लीनियर मास डेंसिटी. अब मैं किसी एक छोटे से एलिमेंट का, अब ये क्योंकि एंगुलर चीज है, ये स्ट्रेट नहीं है, तो मैं एक्स डी एक्स नहीं ले सकता. अब मैं यहाँ पे, अब देखना क्या लूंगा, थीटा डी थीटा लूंगा, एंगुलर एलिमेंट लूंगा मैं यहां से. ध्यान से देखना, मैं एट एन एंगल थीटा, ध्यान से देखो, एट एन एंगल थीटा आई टेक अ छोटा सा एलिमेंट, ये बड़ा बना रहा हूं बट ये छोटा एलिमेंट है, ध्यान से देखना, ये छोटू सा एलिमेंट है डी थीटा एलिमेंट, है ना, ऑफ रेडियस आर. ध्यान से देखो, तो ये छोटा सा एलिमेंट लिया मैंने, ये छोटा सा एलिमेंट है मेरा, ये मेरा एलिमेंट है, तो ये मेरा एलिमेंट है, तो मैं इसको डीएम मार्क कर देता हूं. इसकी लेंथ क्या होगी, आर डी थीटा, है ना, आर डी, एल इज इक्वल टू आर थीटा, तो इसकी लेंथ क्या हो गई, आर डी थीटा, इसकी लेंथ हो गई, आर डी थीटा इसकी लेंथ हो गई, ये छोटी सी लेंथ जो है इसकी
आर डी थीटा हो गई, डी एल, छोटी सी लेंथ डी एल। तो यार ये जो एलिमेंट है बच्चों, इसका मास क्या होगा? एलिमेंटल मास, एलिमेंटल मास। अभी सब देखते रहो मैं क्या करने वाला हूँ, सब देखते रहना मैं क्या कर रहा हूँ। एलिमेंटल मास क्या होगा? डी एम विल बी लीनियर मास डेंसिटी इंटू लेंथ, है ना। तो ये क्या होगा? म्यू इंटू डी एल। डी एल क्या है? आर डी थीटा है, है ना, आर डी थीटा है। सब कुछ लिख दो यहाँ पे, है ना। तो ये क्या हो जाएगा? म्यू इंटू आर डी थीटा। अब ये पूरी चीज़ यहाँ पे डालो, है ना, ये जो मसाला था यहाँ पे डालो, जल्दी से लिख दो। ये डी एम आता क्या है? डी एम विल बी एम अपॉन पाई आर इंटू डी थीटा आर, आर आर कैंसिल, आर आर कैंसिल। तो डी एम मेरा आ गया एम बाय पाई, जो एक कांस्टेंट है, इंटू डी थीटा, इंटू डी थीटा। ये मेरा डी एम आ गया। ओके, ये मेरा डी एम आ गया। अब क्योंकि मेरा डी एम आ गया, है ना, अब मेरा डी एम आ गया, तो यार अब मैं क्या करना है मुझे? अब पहले मुझे ये बताओ कि इसका सेंटर ऑफ मास सबको पता है, यहाँ पे लाया करेगा, सिमेट्रिक है ना, यहाँ पे जितना मास है उतना ही मास यहाँ पे, तो सेंटर ऑफ मास यहीं पर कहीं होगा। तो ये क्या होगा? 0, y सेंटर ऑफ मास। सो यू ऑलरेडी नो दैट x सेंटर ऑफ मास इज 0 बिकॉज ऑफ सिमेट्री, यू नो दिस। आपको क्या निकालना है? आपको y सेंटर ऑफ मास निकालना है। चलो ये निकालना है, यही निकालेंगे, है ना। अब इसको कैसे निकालेंगे? इस पर पहले लिखेंगे क्या होता है ये, y सेंटर ऑफ मास इज इक्वल टू इंटीग्रल, देखना है यहाँ पे मजा आएगा आपको, डी एम इंटू वाई स्टार इंटीग्रल डी एम। कंटिन्यूस बॉडीज में डी एम को m ले लूंगा मैं पूरा, है ना, कर सकते हो, वही आएगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे वेरी नहीं कर रही है लीनियर मास डेंसिटी, इसको मैं m ले लूंगा। अब ध्यान से सुनना, तो मैंने ये लिखा। अब ये जो y स्टार है मेरे प्यारे बच्चों, देखना, ये जो y स्टार है इसका y कोऑर्डिनेट क्या है? एलिमेंट का y कोऑर्डिनेट होता है ये। ये क्या होता है? एलिमेंट का y कोऑर्डिनेट, एलिमेंट्स y कोऑर्डिनेट लिख देता हूं यहां पे, जो आपने dm एलिमेंट लिया है उसका y कोऑर्डिनेट, ये यहां पे लिया है, ये r है तो इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा? r cos थीटा, r sin थीटा। तो ये होगा आपका y स्टार, y स्टार इसका y कोऑर्डिनेट, इस समझ गए ना क्या होगा y स्टार। ये अगर आप इसका कोऑर्डिनेट देखोगे ये हो जाएगा r cos थीटा r sin थीटा, दिस विल बी r cos थीटा, दिस विल बी r sin थीटा, आर साइन थीटा, ये आपका वाई स्टार होगा, ठीक है, ठीक है, ये आपका आर साइन थीटा हो जाएगा। तो इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, ये क्या है, एवरी वन प्लीज सी, सो दिस विल बी आर साइन थीटा। बस ये थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट था, बाकी सब बहुत सिंपल है। अब सारे एलिमेंट, अगर मुझे पूरी रिंग को स्केल करना है तो मुझे थीटा को कहाँ से कहाँ ले जाना पड़ेगा? तो यार ये डी थीटा गलत लिख दिया था मैंने, सो आई एम सो सॉरी बच्चों, है ना, ये डी थीटा नहीं है, थीटा है। एट एन एंगल थीटा आई हैव टेकन अ स्मॉल एलिमेंट डी थीटा। अब देखो ये जो थीटा है, अब एवरी वन प्लीज सी, ये जो थीटा है इसकी लिमिट्स क्या होंगी? ये जो थीटा मैंने लिया था यहाँ पे, थीटा क्या होगा? थीटा इज इक्वल टू जीरो, थीटा इज इक्वल टू जीरो, थीटा थीटा थीटा, यहाँ पे थीटा पे डी थीटा लिया, ऐसे थीटा को स्केल करूंगा, सारे एलिमेंट्स लूंगा, तो थीटा कहाँ से कहाँ आएगा? जीरो से पाए, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे 180 डिग्रीज है, थीटा इज इक्वल टू पाए, ये लिमिट्स होंगी थीटा की, थीटा की लिमिट्स होंगी जीरो से पाए, सारे के सारे स्केल कर लिए, थीटा 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री 90 डिग्री सारे स्केल कर लिए, ठीक है, ये लिमिट होगी थीटा की, है ना। अब आपको समझ में आएगा मैं क्यों ले रहा हूँ लिमिट थीटा की। अब नाउ इट्स एन इंपॉर्टेंट पार्ट, प्लीज सी दिस। तो जब मैं इसको इंटीग्रेट करता हूँ तो एवरीवन ऊपर आएगा ये, नीचे मास, इसको डीएम ले लेता हूँ, है ना, इसको डायरेक्टली मैं एम ले लूंगा, इंटीग्रेट भी करोगे जीरो से पाए तो वही आएगा, डोंट वरी, इसको रख दो, जो डीएम है ना ये आपको इसकी वैल्यू पता है, इसकी वैल्यू पता है, सो दिस इंटू दिस, है ना, डीएम लिखो उसको पूरा, ये क्या है, एम बाय पाए डी थीटा, m by pi d theta, और y star क्या है, y star is r sin theta, है ना, r sin theta, और theta क्या है, 0 से pi, यहाँ पे limits theta की होंगी, यहाँ पे limits theta की होंगी, थोड़ा different ये use कर लेता हूँ, हाँ 0 से pi होंगी, ठीक है, तो ये limits होंगी। तो अगर आप इसको लगाओगे, everyone please see, m और m तो कट जाएगा, है ना, तो क्या आएगा, एवरी वन प्लीज सी, तो ये आ जाएगा r बाय पाए, r बाय पाए, और ऊपर आ रहा है इंटीग्रल जीरो से पाए साइन थीटा डी थीटा, साइन थीटा डी थीटा, इसकी वैल्यू पता है क्या आएगी, एवरी वन, इसकी वैल्यू क्या आएगी, इसकी वैल्यू आएगी टू,
इसको आप इंटीग्रेट करके देख लेना, माइनस कॉस थीटा आएगा, इंटीग्रेट करके देखोगे तो इसकी वैल्यू 2 आएगी, तो ये 2r बाय पाई आ जाएगा, ये जो वैल्यू है ना ये इंटीग्रल, ये 2 आ जाएगा। अब यार इसको मैंने ओरली कैसे किया मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि जो साइन का कर्व होता है ना, ध्यान से देखो, जीरो से पाए, इसका जो एक हम्प होता है ना, आधा हम्प इज एरिया वन, ये एरिया होता है प्लस टू, ये एरिया प्लस टू होता है, समझे मेरी बात, साइन का जीरो से पाए प्लस टू होता है, इसको आप डायरेक्टली लिख सकते हो, है ना, बहुत हेल्प करता है ये, तो ये प्लस टू होता है, ठीक है, क्योंकि आधा वन होता है, वैसे आप निकाल लेना इसको, ये आ जाएगा माइनस कॉस पाए माइनस कॉस जीरो, सॉरी प्लस कॉस जीरो आ जाएगा, तो माइनस कॉस पाए इज माइनस ऑफ माइनस वन प्लस वन इज टू, तो ये टू आ जाता है, टू आर बाय पाए हमारा डिराइव हो गया। चलो अब आगे बढ़ते हैं, अब जल्दी से कुछ बहुत सारी चीजें डिराइव कर देंगे। अब इसको कैसे करें यार, ये तो सेमी डिस्क हो गई, अब सेमी डिस्क बनती कैसे, अब ध्यान से देखना, सेमी डिस्क बनती है सेमी रिंग से, ऐसी अगर मैं बहुत सारी सेमी रिंग लूंगा, एक छोटी रिंग फिर बड़ी रिंग बहुत सारी रिंग से मेरी डिस्क बनती है, बहुत सारी रिंग से मेरी डिस्क बनती है, और मुझे रिंग का सेंटर ऑफ मास पता है, एलिमेंटल रिंग अगर मैंने ली, अगर मैंने एक एलिमेंट मैंने कैसे चूज करूंगा, ध्यान से बताता हूँ, एवरीवन लिसन, आई विल चूज द एलिमेंट इन सच अ वे, ऐसे मैं एक एलिमेंट चूज करूंगा, एक रिंग का एलिमेंट एट अ डिस्टेंस, समझ गए ना, देख लेंगे कि कैसे चूज करेंगे, विल चूज इट वेरी केयरफुली, विल चूज इट वेरी केयरफुली, ठीक है। तो बहुत सारी छोटी छोटी एलिमेंटल रिंग्स को से हम ये कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, अगर मैं बहुत सारी ऐसी चूज करूंगा एलिमेंटल रिंग्स, ओके, देन आई कैन एक्चुअली कंस्ट्रक्ट अ सेमी डिस्क उस फंडे को यूज करके। अगेन अब देखो, एलिमेंटल रिंग लेने वाला हूं मैं, एट अ डिस्टेंस वाई आई एम टेकिंग अ सेमी रिंग ऑफ विड्थ डी वाई, सेमी रिंग ऑफ विड्थ डी वाई, इसकी विड्थ कितनी है, इसकी विड्थ है डी वाई, एलिमेंटल रिंग ले ली मैंने बच्चों, मैंने एलिमेंटल रिंग ले ली, ठीक है, ये एलिमेंटल रिंग है, आई हैव टेकन एन एलिमेंटल रिंग। अब इसका मास, पहले मास की बात कर लेते हैं, मास डेंसिटी, मास इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन एरिया, एरिया कितना है, पाई आर स्क्वायर बाय टू, ओके, इसको कहते हैं एरियल मास डेंसिटी, म्यू होता है लीनियर मास डेंसिटी, है ना, तीन टाइप होते हैं, म्यू सिग्मा रो, वॉल्यूमेट्रिक डेंसिटी, एरियल डेंसिटी, लीनियर मास डेंसिटी। यहां पे वॉल्यूम जीरो है, एरिया है, मास इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन एरिया, कितना मास है, कैपिटल एम, कितना एरिया है, एरिया कितना है, पाई आर स्क्वायर बाय टू, है ना, पाई आर स्क्वायर बाय टू, ये इसकी एरियल मास डेंसिटी हो गई, है ना, ये इसकी एरियल मास डेंसिटी हो गई, ठीक है, इसको मैं लिख देता हूं 2m अपॉन पाई आर स्क्वायर, ये मेरी एरियल मास डेंसिटी हो गई। अब इस एलिमेंट का एरिया निकालते हैं डीएम निकालने के लिए, है ना, इसका एरिया निकालते हैं, नाउ बहुत इंटरेस्टिंग है क्वेश्चन, तो व्हाट इज एलिमेंटल मास, है ना, एलिमेंटल रिंग, एलिमेंटल मास है ये, विच इज इन द फॉर्म ऑफ अ रिंग, ठीक है, सेमी रिंग है, तो इसका मास क्या होगा, इसका मास है डीएम, ध्यान से देखो, इसका मास होगा डीएम, विच विल बी इक्वल टू एरियल मास डेंसिटी इंटू एरिया, एरियल मास डेंसिटी इंटू छोटा सा एरिया, इज द मास। अब इसका एरिया क्या होगा, इस पूरी रिंग को खोल डालो इस पूरी रिंग को, है ना, नो मर्सी एवरीवन, नो मर्सी, इस रिंग को खोल डाला, ठीक है एवरीवन, फॉर दिस डीए यू हैव ओपन्ड द रिंग, इस डीए भाई के लिए आपने रिंग को ओपन कर डाला, तो व्हेन यू ओपन द रिंग एवरीवन, जल्दी से बताओ ये क्या होगा, ये होगा डी वाई, और ये लेंथ क्या होगी, 2πr का आधा, बट इसका रेडियस y है, तो आपने y पाई y होगा, ये होगा पाई y, 2πy/2, ये पाई y होगा, तो अब आपको dA मिल गया, ये एक रेक्टेंगल की तरह हो गया, रेक्टेंगल के माफिक हो गया, ये समझ में आ गया, सो दिस इज रेक्टेंगल के माफिक, सो everyone knows what is dA, तो dA will be पाई y dy, पाई y dy, है ना, और आपको वो भी पता है, तो चलो डीएम निकाल लेते हैं, है ना, शांति से डीएम निकाल लेते हैं, दिस इज डीएम, गोले में डीएम, और दैट इज सिग्मा, ठीक है, अब इससे डीएम निकालते हैं, एवरीवन लेट्स फाइंड डीएम नाउ, वी आर गोइंग टू सब्स्टिट्यूट दिस एंड दिस, डीएम विल बी दिस, ओके, 2m अपॉन पाई आर स्क्वायर इनटू दिस, है ना, पाई वाई डी वाई, पाई वाई डी वाई,
ठीक है, बहुत बढ़िया। अब अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना, अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि यार ये तो इसका सिग्मा था, ये डीएम आ गया बेसिकली, बट लिमिट्स कहाँ से डालनी पड़ेंगी? आपको बहुत सारी रिंग्स चाहिए, तो आपने वाई ऐसे लिया ना, तो वाई इज इक्वल्स टू जीरो से वाई इज इक्वल्स टू कैपिटल आर, ये लिमिट्स होंगी वाई की, ये वाई की लिमिट्स होंगी, क्योंकि आपने वाई इज इक्वल्स टू जीरो पे एक छोटी सी रिंग ले ली, वाई इज इक्वल्स टू कैपिटल आर पे आपने पूरी बड़ी रिंग ले ली। समझ में आ गया? ऐसी बहुत सारी रिंग्स ली आपने, है ना, बहुत काड़े किए हैं, ठीक है, तो ये लिमिट्स होंगी वाई की, तो आपको पता है कि कहां से कहां तक इंटीग्रेट करना है, ठीक है। अब देखो ये अब सबको पता है कि इसका सेंटर ऑफ मास का वाई कोऑर्डिनेट ढूंढना है, क्योंकि एक्स तो जीरो है ना, सेंटर ऑफ मास वाई एक्सिस पे लाई करेगा, तो आपको ये पता है कि एक्स सेंटर ऑफ मास इज जीरो बिकॉज ऑफ सिमेट्री। आपको निकालना क्या है? वाई सेंटर ऑफ मास, ठीक है। अब इसको कैसे निकालेंगे? वाई सेंटर ऑफ मास क्या होगा? So everyone will write y center of mass. Now this is the most important part. Integral dm into y star. Y coordinate of the element. Y coordinate of the element का center of mass. क्योंकि ये point नहीं है. इसका center कहाँ पे है? Now this is the important. लिख देता हूँ यहाँ पे. ये क्या होता है? Upon, ये भी लिख दो. Upon integral dm. इसको तो हम dm ही ले लेंगे. इसको तो m ही ले लेंगे हम. ठीक है? इसका मतलब क्या है? एवरीवन, दिस इज द वाई कोऑर्डिनेट ऑफ एलिमेंट्स सेंटर ऑफ मास, एलिमेंट्स सेंटर ऑफ मास, ये एक एलिमेंट है, इसका सेंटर ऑफ मास कहां पे? अब देखो ये एक एलिमेंट है, अभी बताया था 2r बाय पाई पे होता है ना, एक सेमी रिंग का प्रीवियस प्रॉब्लम में बताया था, इसका सेंटर ऑफ मास कहां पे है? एवरीवन, ये y स्टार कहां पे होगा? y स्टार विल बी 2y by pi, नहीं समझ में आया? प्रीवियस प्रॉब्लम देखो, एक सेमी रिंग का 2r by pi पे आया था पिछले प्रॉब्लम में, उसको यूज कर रहे हैं हम यहाँ पे थोड़ा सिंपल करने के लिए। तो ये जो एलिमेंट हमने लिया है, इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा? इसका रेडियस y है, सेंटर ऑफ मास होगा 2y by pi पे, है ना, 2y by pi, 0, 2y by pi, तो यार ये क्या होगा? ये होगा 2y by pi, इसको ध्यान से पढ़ना ये क्या लिखा है, ठीक है, इसको ध्यान से पढ़ना ये क्या लिखा हुआ है, 2y by pi पे ये होगा। अब नाउ यू आर किंग, अब बस सॉल्व कर लोगे, अब मैथ्स है यार, अब मैथ्स है, अब कुछ नहीं होगा, अब सिंपल है, ठीक है, इसको कर लेना, वैसे कर लेते हैं यार, है ना, छोड़ते क्यों हैं, छोड़ना क्यों है? तो यार यहाँ पे जल्दी से देखो, y सेंटर ऑफ मास इज इक्वल्स टू 1/m, ये 1/m ले लिया, इंटीग्रल 2y बाय पाई को ले लो, है ना, 2y बाय पाई को पहले लिख लिया, dm को लिख दो, है ना, dm क्या होगा? dm विल बी, इसको देखो पाई से पाई कैंसिल, तो ये हो जाएगा 2m by r square, 2m by r square, y dy, ये कांस्टेंट है, ठीक है, इस पर लिखते हैं ये dm को यहाँ पे घुसेड़ देते हैं एवरीवन, और y की लिमिट्स हमें पता है, y is equals to 0 से y is equals to r into dm, 2m by r square into y dy, बहुत बढ़िया, आई थिंक वी आर डूइंग रियली वेल, कॉन्स्टेंट, हाँ, तो ये सारे कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट को बाहर निकाल लो, सो दिस विल बी, और ये m है, अब देखो m से m कैंसिल हो जाएगा, m से m तो कैंसिल हो गया, तो ये क्या हो गया, 4 बाय पाई आर स्क्वायर, है ना, तो ये आ जाएगा 4 बाय पाई आर स्क्वायर, 4 बाय पाई आर स्क्वायर कॉन्स्टेंट आ गया, और y y, तो इंटीग्रल किसका हो गया, इंटीग्रल विल बी वाई स्क्वायर डी वाई फ्रॉम जीरो से आर, तो ये हो जाएगा आर क्यूब बाई थ्री हो जाएगा ये चीज, है ना, तो क्या आ जाएगा फाइनली, 4r बाय थ्री पाए इज द सेंटर ऑफ मास, इज द वाई सेंटर ऑफ मास, वाई सी एम आ जाएगा आपका 4r बाय थ्री पाए, तो सबको समझ में आ गया कि इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ होता है, बेस से 4r बाय 3 पाई पे होता है, ठीक है, जो हमने पढ़ा था, तो ये दोनों थोड़े कठिन होते थे समझने के लिए, बट अगेन सिमिलरली अब आप और भी चीज़ें कर लेना, इसमें हम ज़्यादा टाइम बिताएंगे नहीं, आई विश आई कुड टेल यू, बट प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड, सेमी डिस्क का आपका आ गया, अब हॉलो हेमिस्फीयर का r बाय 2 आता है, उसके लिए आपको बेसिकली ये देखना पड़ेगा, है ना, एंड प्लीज़ लेट मी नो इन द कॉमेंट्स अगर लेक्चर 3 में चाहते हो कि मैं इसको डिराइव करूँ, नहीं तो बड़ा ही स्टैंडर्ड चीज़ होती है, या तो वैसे भी रखना ही है, डिराइव करना
is not a very big thing. Isko derive kar sakte hain. Please comments mein mujhe batana ki if you want me to cover this part in the third lecture. If not, write it that you don't want me to. Theek hai? So with this, bacho, thank you so much. 600 likes already ho chuke hain. Hum bahut hi aabhari hain aapke. Do keep sharing all these things. To yaar, ye bahut important part tha, hai na? Ye aaj hume cover karna tha. And abhi Paras sir ki class start hone wali hai. To please ensure ki aapko ye next class mein sare pata hon ki center of mass kiska kahan hota hai, kaise hota hai. Kyunki usme questions karenge. Questions important hai. Kyunki JEE mein questions aate hain. Ye sab nahi aata derive karne ke liye. Okay. So this is the schedule. Everyone knows, hai na? 7-8-9 बजे JEE Live daily होता है, सबको पता ना, Monday, Tuesday, Wednesday 11वीं के लिए, okay, Friday, Saturday, Sunday 12वीं के लिए, और Thursday दोनों के लिए. Thursday को क्या होता है? Thursday को strategy sessions होते हैं, है ना, very important sessions. चलो अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, पता है ना सबको, everyone, सबका center of focus यहाँ पे होना चाहिए. Please hit the like button and do share it. Share it with the hashtag JEE Live Daily. Okay? और ये वाला button subscribe वाला दबा देना. I know many of you have subscribed but haven't pressed the bell icon. तो जाके हमारे channel पे अभी के अभी bell icon press कर दो. Notes आपको मिल जाएंगे. I hope आप अपने notes बना रहे हो. हर एक lecture के description में उसके note का link होता है. Notes आप download कर सकते हो. बना रहे हो तो और भी अच्छा है. चलो, thank you so much बच्चों. Love you all and see you tomorrow. Same time. Okay, bye.